दो सहेलियों की मुलाकात स्वर्ग में हुई। पिंकी बोली, बबली तुम्हारी मौत कैसे हुई? बबली ने कहा, दम घुटने से। और तुम्हारी? पिंकी बोली, हाई ब्लड प्रेशर के कारण। दरअसल मुझे अपने पति पर शक था। एक दिन मुझे पक्का यकीन हो गया कि वो घर में किसी दूसरी औरत के साथ है। मैं तुरंत घर पहुंची तो देखा कि मेरा पति आराम से अकेले टीवी देख रहा था। बबली ने पूछा, फिर क्या हुआ? पिंकी बोली, मुझे लगा वो औरत जरूर कहीं छिपी होगी। मैंने पूरे घर में, पर्दों के पीछे, गार्डन में, तहखाने में, यहाँ तक कि बेड के नीचे भी तलाश किया, लेकिन वो नहीं मिली। मुझे इतनी टेंशन हुई कि मेरा ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ गया और मेरी मौत हो गई। बबली ने और कहा, काश तुमने अलमारी में देख लिया होता तो आज हम दोनों जिंदा होते।